मुझे लगता है कि सबसे डरावनी चीजों में से एक है किसी व्यक्ति को आपसे दूर होते देखना। जैसे कि आप एक पुराने जूते की जोड़ी हैं जिसे उन्होंने बहुत लंबे समय तक पहना था। आप उसी में फंस गए हैं जो पहले था और वे आगे बढ़ने के लिए तैयार हैं। धीरे धीरे आप जिस व्यक्ति से मिले थे वह केवल आपके दिमाग के अंदर मौजूद है। आप उस प्यार के लिए लड़ने से नहीं बच सकते जो लंबे समय से मृत घोषित किया गया है। प्यार के लिए जरूरी है कि हम साथ साथ बढ़ें, तुम भी मेरे साथ। लेकिन सच कहा जाए तो कभी कभी प्यार में तुम अलग अलग बढ़ने लगते हो। मैं लोगों को खुश करने वाला व्यक्ति था। मैं चाहता था कि हर कोई प्यार, खुशी और शांति महसूस करे। मैं नहीं चाहता था कि उन्हें अकेलेपन का जरा भी एहसास हो। मैं चाहता था कि उन्हें पता चले कि वे खास हैं और वे जो चाहते हैं उसके हकदार हैं। मैं चाहता था कि हर कोई जाने कि मेरा दिल खुला है और मैं उनके लिए एक जगह रखूंगा जहां वे अपना दिमाग खोल सकें। मैं मना नहीं कर सकता था। प्यार करने की मेरी क्षमता उनसे कहीं ज्यादा थी जो वे दे सकते थे। मैं अपना सबसे बड़ा हिस्सा उन लोगों को दे रहा था जो इसके लायक नहीं थे। मुझे नहीं पता था कि इसके लिए मुझे सबसे बड़ा निवेश करना पड़ेगा, खुद को। मैं सोचता हूं कि सबसे डरावनी चीज यह है कि किसी व्यक्ति को देखना जैसे कि आप एक पुराने जूते की तरह हैं जिन्हें वे थोड़ा देर तक पहने हुए हैं। आप फंस गए हैं इन व्हाट वंस वाज एंड दे आर रेडी टू मूव ऑन। Slowly the person you met only exists inside your head. You can't help fighting for a love that has long been pronounced dead. Love requires that we grow together, you along with me. But truth be told, sometimes in love you start to grow separately. I was a people pleaser. I wanted everyone to feel love, happiness, and peace. I didn't want them to feel an ounce of loneliness. I wanted them to know they were special.